सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल ओम चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और अनबॉक्सिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, अगर आप कंप्यूटर के रिलेटेड कोई भी काम करते हो तो आपको एक अच्छा कीबोर्ड की ज़रूरत होता है। एक अच्छा कीबोर्ड आपके कोई भी प्रोजेक्ट को फास्ट एंड सिंपल बना देता है। दोस्तों, अगर आप ऐसी कीबोर्ड की तलाश कर रहे हैं जो झेल सके आपके ताबड़तोड़ टाइपिंग को और चले सालों साल, तो आपके ये तलाश मैं इस वीडियो में ख़त्म करने वाला हूँ। यहाँ मैं बात करने वाला हूँ जेब्रोनिक्स के इस कीबोर्ड के बारे में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ओम और आप देख रहे हैं टेक्निकल ओम। चलिए शुरू करते हैं। It's not a game, it's a rich thing. दोस्तों, अगर आप ऐसी कीबोर्ड की तलाश कर रहे हैं जो झेल सके आपके ताबड़तोड़ टाइपिंग को और चले सालों साल, तो आपके तलाश मैं इस वीडियो में ख़त्म करने वाला हूं। आज मैं अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाला हूं जेब्रोनिक्स के इस कीबोर्ड के बारे में। इस कीबोर्ड को मैं ऑफलाइन से लाया हूं। आप चाहें तो इसे ऑनलाइन से भी ऑर्डर कर सकते हैं। मुझे कीबोर्ड की अर्जेंट ज़रूरत था तो मैंने इसको हमारे पास वाला मार्केट से ले आया हूँ। मुझे ये कीबोर्ड 230 रुपये का पड़ा है। इस प्राइस के अंदर ये सबसे अच्छा कीबोर्ड है। इसका परफॉर्मेंस भी बहुत ज़्यादा अच्छा है क्योंकि इस कीबोर्ड को मैं पहले भी यूज कर चुका हूँ और भी इसके कई सारे वेरिएंट हैं जो इससे महंगे भी हैं। लेकिन मेरे हिसाब से अगर आपको एक सस्ता और अच्छा वाला कीबोर्ड चाहिए तो आप इसको खरीद सकते हो। इस कीबोर्ड में आपको 1 साल की वारंटी मिल जाता है, जिससे अगर आपके कीबोर्ड में 1 साल के अंदर कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप फ्री में एक नया कीबोर्ड ला सकते हो। ये बहुत ही लाइट वेट है, आप देख सकते हो। और यहाँ देख सकते हो जेब्रोनिक्स का लोगो दिया गया है कंपनी की तरफ से। आप देख सकते हो इसका जो लुक है काफी अच्छा है। अगर इसकी कीज की बात करें तो दबाने में काफी स्मूथ और सॉफ्ट है, देख सकते हो। और इस कीबोर्ड में एक खास चीज दिया गया है जो महंगे कीबोर्ड में भी देखने को नहीं मिलता है, वो है इस रुपीज वाला की। देख सकते हो ये USB केबल टाइप कीबोर्ड है। इसको आप अपने कंप्यूटर, लैपटॉप, मैकबुक और अगर अपने घर में कोई एंड्रॉयड टीवी होगा उसमें भी कनेक्ट करके आप इसको यूज कर सकते हो। दोस्तों, मेरे हिसाब से ये सबसे सस्ता और अच्छा कीबोर्ड है। अगर आपको ये प्रोडक्ट अच्छा लगा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाके इसको बाय कर सकते हो। बाकी आपकी कोई क्वेश्चन या क्वेरी हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, मैं आपका पूरा हेल्प करने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि इस प्रोडक्ट के बारे में आपको पूरी जानकारी मिल गया होगा। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में कुछ नया और कुछ खास लेकर के। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।